हेलो हेलो। नमस्कार मोदी जी। नमस्कार नमस्कार। मोदी जी आपने हमें पहचान लो, हम को बोल रहे? जय हिंद। अरे वाह मोदी जी, आपने तो हमें पहचान लो। मोदी जी हमें आपसे एक जरूरी बात करनी थी। आपको क्या कहना है बताइए। मोदी जी हमारी शादी तय हो गई, आपको सुन के कैसा लग रहा हो? मेरे लिए तो बहुत ही खुशी की बात है। मोदी जी खुशी की बात है तो फिर आपको मम्मा को बढ़ाते चलने टेम निकाल लीजिए 30 फरवरी को। बिल्कुल। अच्छा